हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ ये जो जूट कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का जो जूनियर असिस्टेंट का रिजल्ट आया है। तो उसमें आप क्लियर हुए हैं कि नहीं क्लियर हुए हैं, आप अपना एडमिट कार्ड कैसे चेक कर सकते हैं, आपके टाइपिंग टेस्ट के लिए आगे आप टाइपिंग टेस्ट के लिए एलिजिबल हुए हैं या नहीं, एग्ज़ाम आपका क्वालिफाई हुआ है या नहीं हुआ है, ये कैसे चेक करें, इसके लिए मैं बताने जा रहा हूँ। जिस चीज़ का एग्ज़ाम क्वालिफाई हुआ होगा उसको मैसेज तो आ गया होगा। अगर मैसेज नहीं आया है, बाई चांस होता है कभी कभी हमारे फ़ोन में टावर नहीं रहते हैं, इसके वजह से भी मैसेज नहीं आता है, तो आप चेक कर सकते हैं कि कैसे हम अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करें सेकेंड पेज के लिए जो असिस्टेंट का होता है उसके लिए। देखिए जैसे मेरे पास तो मैसेज आ रखा है, तो मैं मैसेज पे क्लिक करें, ये मैसेज देखिए मेरे पास मैसेज है, कितनी तारीख को एग्ज़ाम है ये सारा बता रखा है। ठीक है, अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ अगर ये मैसेज नहीं भी आया है तो फिर कैसे डाउनलोड करें आप। तो देखिए जैसे गूगल क्रोम खोल ले या कोई भी ब्राउज़र आप ओपन कर लीजिएगा, कोई एनी ब्राउज़र ओपन करके यहाँ पे आप लिखिएगा JCI, बस ओनली फॉर JCI जूट कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूँगा। ठीक है, देखिए जैसे ही ये मैं लिंक पे आया, ये लिंक ओपन हो गया। अब हमें क्या करना है, इस लिंक पे यहाँ पे लिखा हुआ है एग्जिस्टिंग यूज़र लॉगिन, एग्जिस्टिंग यूज़र लॉगिन पे हमें क्लिक करना है। एग्जिस्टिंग यूज़र लॉगिन पे हम क्लिक कर दिए तो ये हमारे पास खुल गया, ये रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड जो हम फर्स्ट बार में डाउनलोड किए होंगे, एग्जाम देने गए होंगे तो उस वक्त ये हम डाउनलोड किए होंगे, तो वही आईडी और वही पासवर्ड डालना है। तो देखिए जैसे मेरे पास है आईडी पासवर्ड, तो मैं डाल दिया आईडी पासवर्ड। अब मैं लॉगिन कर रहा हूँ। जैसे ही मैं लॉगिन किया, ये लॉगिन पे आ गए। अब हमें क्या करना है, लॉगिन पे आने के बाद हमें करना क्या है, डैशबोर्ड पे जाना है। डैशबोर्ड पे जाने के बाद हमें क्या करना है, ये क्लिक हेयर डाउनलोड एडमिट कार्ड पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे ये डाउनलोड एडमिट कार्ड, हम डाउनलोड एडमिट कार्ड कर लिए, ये डाउनलोड आपका एडमिट कार्ड हो जाएगा। तो अगर आपका क्लियर हो गया होगा तो एडमिट कार्ड आ जाएगा, अगर नहीं क्लियर हुआ होगा तो वो एडमिट कार्ड शो ही नहीं करेगा आपका। थैंक यू।